नमस्कार। आज हम बात करेंगे चेस्ट से कफ निकालने की होम्योपैथिक दवा के बारे में। चेस्ट में कफ इकट्ठा हो जाना, गड़गड़ जैसी आवाज़ आना, चेस्ट से कफ निकालने में काफ़ी तकलीफ़ होती है। खाने के बाद वॉमिटिंग जैसा फ़ील होता है और ऐसा लगता है कि चेस्ट में काफ़ी सारा कफ जमा हुआ है और निकल नहीं रहा है और उल्टी जैसा फ़ील होता है। इसके लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवाई है एंटिमटार 200। एंटिमटार 200 की 2-2 बूंद दिन में 3 बार 5 दिन तक लगातार लें, जिससे कि चेस्ट से कफ निकालने में काफ़ी आराम मिलता है। थैंक यू।